نستعينه ونستغفره نؤمن به ونتوكل عليه نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله أما بعد عن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول قال الله تعالى يا ابن آدم لو أتيتني بقراب الأرض خطايا ثم لقيتني لا تشرك بي شيئا لأتيتك بقرابها مغفرة حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ ارشاد سنا ہے کہ آپ نے فرمایا اللہ تعالیٰ کا یہ ارشاد ہے کہ اے ابن آدم، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے اے ابن آدم، اگر تم میرے پاس زمین بھر کے گناہ لے کر آؤ لیکن اس حال میں آؤ کہ میرے ساتھ دوسرے کو شریک نہ کیا ہو میری عبادت میں، میری صفات میں، اور نفع و ضرر اور تصرف کے حق میں، تو میں تمہیں اتنی ہی مغفرت سے نواز دوں گا، جتنے تمہارے گناہ ہوں گے اتنی ہی میری طرف سے مغفرت ہو جائے گی۔ ایک ہی شرط لگائی اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہ تم شرک کر کے نہ آنا تو میں تمہیں مغفرت عطا کر دوں گا۔ یہ حدیث حدیث قدسی کہلاتی ہے کہ جس میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ کا قول نقل فرماتے ہیں، یہ حدیث قدسی کہلاتی ہے۔ قرآن مجید نازل ہوا ہو تو پورا اللہ کا کلام ہے، وہ تو من وعن لفظ بلفظ، اور حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے دل میں معنی القا کر دیتا تھا اللہ تعالیٰ، آپ پھر اپنی زبان سے ادا کرتے تھے کہ اللہ یہ کہہ رہا ہے انڈائریکٹ، تو وہ حدیث قدسی کہلاتی ہے۔ اس میں لفظ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ہوتے ہیں، معنی اللہ تعالیٰ کے بیان فرماتے ہیں آپ، اور اس انداز سے بیان فرماتے ہیں کہ اللہ کا یہ فرمان ہے، اللہ تعالیٰ کا یہ فرمان ہے، ورنہ تو تمام حدیثیں وہ آپ کے اوپر اللہ تعالیٰ نے وہی نازل فرمائی ہیں۔ تو اس میں شرک سے دوری اور توحید کی اہمیت بتائی گئی ہے۔ سب سے زیادہ محتم الشان اور عظیم الشان اور سب سے زیادہ نازک اور حساس وہ توحید ہے۔ توحید متاثر نہ ہو، بس توحید پر آنچ نہ آئے، اس بات کا خیال رکھے بندہ کہ توحید ہماری وہ صحیح سالم اور محفوظ رہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء، کہ اللہ تعالیٰ اس بات کو نہیں بخشیں گے کہ اس کے ساتھ شرک کیا جائے، اس کے علاوہ جتنے گناہ ہوں گے ان کو اللہ تبارک و تعالیٰ بخش دے گا۔ شرک اگر کیا ہوگا تو ذرہ برابر بھی شرک کیا تو نہیں بخشے گا اللہ تبارک و تعالیٰ۔ اور مطلب یہ ہے کہ توبہ نہ کی ہو اور اسی حال میں مر گیا تو اللہ تعالیٰ نہیں بخشے گا، جیسے پرانی زندگی میں شرک کر لی اس نے، پھر اس نے توبہ کر لی، جیسے صحابہ کرام سب شرک میں مبتلا تھے، پھر انہوں نے زندگی میں توبہ کر لی کہ ہم توبہ کرتے ہیں اللہ، اب شرک نہیں کریں گے، تو بخشش ہو جائے گی اب تو، اس کے بارے میں نہیں ہے۔
वो तो बख्शिश नहीं होगी, वो इस बारे में है कि वो शिर्क करते हुए दुनिया से चला गया, उसी हाल में मर गया, तो फिर अल्लाह ताला उसको बख्शेगा नहीं। और दुनिया में उसने तौबा कर ली और तौहीद कायम हो गया तो फिर अल्लाह तबारक व तआला बख्श देगा। शैतान मुख्तलिफ तरीकों से आता है इंसान के पास। ये जो बुतों की परस्तिश करवाई है शैतान ने, ये भी बड़े धीरे धीरे आया है। पहले तो उसने तस्वीरें बनवाई नेक लोगों की, के इनको यादगार रखना तो बड़ी हस्तियां थी है। फिर वो आया कि थोड़ी इनकी ताजीम भी कर लिया करो ताकि इनकी मोहब्बत दिल में रहे, तो ताजीम करने लगे हो। फिर ताजीम से वो उनके सामने सजदा रेज़ हो गए। अभी भी आप पूछेंगे मुशरिकीन से तो बाज मरतबा वो ताबीर करते हैं कि बस हम तो इनको सामने रखते हैं, किसी को पूछते हैं। तो ये सब ताबीरें होती है, ये शैतान की तरफ से ये इंसान को वसवसे दिल में डाले जाते हैं। इसलिए कोई भी हमें ताबीर नहीं करना चाहिए। शिर्क के बारे में हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इतना डराया है, आपने फरमाया अल्लाह तुतरूनी कमा अतरतिन नसारा ईसा इब्न मरियम, के मेरी शान में ऐसा मुबालगा ना करना जैसा कि नसारा ने ईसा अलैहिस्सलाम की शान में कर दिया। इन्नमा अना अब्दुल्लाह व रसूल फकूल अब्दुल्लाह व रसूल, मैं अल्लाह और उसका रसूल हूँ तो तुम अल्लाह और उसका रसूल कहना मुझे। जो बहुत सारे लोग हैं वो हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ईशान में इतना गुलू कर देते हैं कि वो नाउज़ुबिल्लाह शिर्क तक बात पहुंच जाती। बाद लोगों ने कह दिया कि ना खुदा कहते बने ना जुदा कहते बने, इतना मुबालगा किया क्यों, इसमें क्या शुबा हो गया। आपने फरमाया मैं अल्लाह का बंदा हूँ, वो कह रहे हैं कि ना खुदा कहते बने ना जुदा कहते बने। तो जब आपको मानते हो तो फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही ने फरमाया। एक मरतबा एक शख्स ने कहा कि माशा अल्लाह वशिता, जो अल्लाह चाहे और आप चाहें। तो आपने फरमाया तुमने मुझे अल्लाह का शरीक बना लिया, जो अल्लाह चाहे और आप चाहें, ये नहीं यूँ कहो जो अल्लाह चाहे, फिर दूसरे नंबर पर आप जो चाहें वो करें। तो बीच में फर्क होना चाहिए। ईसाइयों का क्या हुआ, ये हजरत ईसा अलैहिस्सलाम ने तौहीद की तालीम दी। लक़द कफ़र अल्लज़ीना क़ालू इन्नल्लाहा हुवल मसीह इब्नु मरियम, वो लोग काफिर हैं जो कहते हैं कि अल्लाह मसीह इब्न मरियम, इन्नल्लाहा हुवल मसीह इब्नु मरियम, अल्लाह मसीह इब्न मरियम ही के उसमें आ गया है, शक्ल में आ गया, हुलूम कर गया। बहुत सारे अकीदे हैं कि कुछ लोग कहते हैं अल्लाह इन्हीं की ज़ात में होकर आया है, कुछ कहते हैं तीन मिल करके एक होते हैं, मेरी यानी मरियम और ईसा अलैहिस्सलाम और अल्लाह ताला, कुछ कहते हैं अल्लाह का बेटा है। तो ये सब शिर्क है। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम ने कहा वक़ाल अल-मसीह या बनी इसराइल अब्दुल्लाह रब्बी व रब्बकुम, कि सिर्फ अल्लाह की इबादत करना, जो मेरा भी रब है तुम्हारा भी रब है। उनको शुबा लग गया। सेंट पॉल हुआ एक आदमी, हजरत ईसा अलैहिस्सलाम जैसे ही दुनिया से वो हुए ऊपर उठा लिए गए, अल्लाह ताला ने ऊपर उठा लिया, यहूदियों ने सूली देना चाहिए लेकिन वो हजरत ईसा को नहीं दे सके, अल्लाह ताला ने ऊपर उठा लिया। इन राफियों का इलिया मुताकियों का मिन अल्लज़ीना कफरू। तो सेंट पॉल ने तौहीद को बदल दिया, एक बड़ा पोप हुआ इनका बहुत जल्दी। अभी हजरत ईसा अलैहिस्सलाम बहुत ही कम मुद्दत हुई कि इस दुनिया से ऊपर गए कि सेंट पॉल ने उनको ऐसा वसवसा दिलाया और इस तरीके से उसकी तशरी की दीन की कि उनके अंदर शिर्क हो गया, अब शिर्क बन गया है। यहूदियों के पास तौहीद नहीं रही, हालांकि हजरत मूसा अलैहिस्सलाम तौहीद लेकर के आए। तो तौहीद पर हमारी कोई हर्फ ना आए, अगर कुछ दूसरे चीज़ों में कमी आ जाए उसको गवारा कर लेंगे, लेकिन तौहीद की कमी को गवारा ना करेंगे। अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में नाज़िल फरमाया कुल या अय्युहल काफिरून ला अअबुदु मा तअबुदून, के आप कह दीजिए ए काफिरों
मैं उनकी इबादत नहीं करता जिनकी तुम इबादत करते हो, वला अंतुम आबिदून मा आबुद, और न तुम उसकी इबादत करते हो जिसकी मैं करता हूँ। वो तो करते थे अल्लाह की इबादत, लेकिन कुरान ने कहा तुम भी नहीं करते हो उसकी इबादत जिसकी मैं करता हूँ। इसलिए कि अल्लाह की इबादत दूसरों के साथ मोतबर नहीं, दूसरे को जोड़ दिया आपने। हदीस कुदसी है, अल्लाह ताला फरमाता है अना अगना शुरका यानी शिर्क, मैं शिर्क से बिल्कुल बेनियाज हूं। जो कोई अमल करेगा जिसमें मुझे भी शरीक करेगा दूसरों को भी शरीक करेगा तो मैं उसको छोड़ दूंगा कि आपने तो अच्छा हमारा भी हिस्सा रखा इसमें, दूसरों का भी हिस्सा रख लिया, चलो सब उन्हीं को दे दो, हमें नहीं चाहिए। हमें तो तौहीद खालिस चाहिए, तौहीद खालिस लेकर आओगे तो अमल कबूल होगा। कुरान शरीफ में अल्लाह ताला फरमाता है फमन काना यरजू लिक़ा रब्बिही فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربي احدا, जो आखिरत में अल्लाह से मिलने की तमन्ना रखता है और यकीन रखता है तो नेक अमल करे और मेरे साथ शरीक ना करे। नेक अमल करे शरीक, अगर नेक अमल भी किए शिर्क किया तो सब गलत हो जाएंगे, कोई नेक अमल कबूल नहीं होगा। आप नमाज भी पढ़ते हैं रोजा भी रखते रहे लेकिन शिर्क किया, नफा नुकसान पर दूसरों को कादिर समझा, औलाद देने वाला समझा, शिफा देने वाला समझा आपने दूसरों को। हत्ता के ईसाइयों के बारे में अल्लाह ने कुरान मजीद में फरमाया कि इत्तखजु अखबारहुम व रुहबानहुम अरबाबा मिन दूनिल्लाह, कि उन्होंने अपने पादरियों को अपने पोपों को अल्लाह बना लिया। तो एक हदीस में आया है कि वो उनको पूछते नहीं थे, उन्होंने उनसे कहा कि ये हलाल है, हालांकि उसमें इंजील में और तौरात में लिखा था हराम है, तो उनके कहने से उन्होंने हलाल कर लिया। उन्होंने कहा यह हराम है और हालांकि उसमें हलाल लिखा था, या इसके बरक्स हलाल कह दिया और उनकी किताबों में हराम लिखा, तो वो मान गए कि हाँ आप बड़े आलिम हैं, आप जो कह दें तो कह दें शरीक किया। अल्लाह ने कुरान मजीद में फरमाया कि अपने आलिमों को शरीक ठहरा लिया। अगर आलिम भी कोई कुरान के खिलाफ बात कह देगा नहीं माने तो अल्लाह ताला वो वहदहू ला शरीक है। बहरहाल हातिम ताई है और जितने सखी हुए हैं तो इनकी बख्शिश क्यों नहीं होगी, इसलिए कि इन्होंने नेक काम किए। एक अब्दुल्ला बिन जुदान के बारे में कहा, पूछा गया कि वो तो बहुत सखी थे, खाना खिलाते थे, गरीबी की खिदमत करते थे, तो कहा कि उसने ये कभी नहीं कहा अल्लाह मेरी आखिरत में बख्शिश फरमा देना, इसलिए उसको कुछ अजर नहीं मिलेगा। हजरत अबू तालिब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा थे, कितनी मदद की, लेकिन हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिर में गए कि आप कलमा पढ़ लीजिए कि ला इलाहा इल्लल्लाह, तो मैं आपकी बख्शिश के लिए सिफारिश कर दूंगा। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सिफारिश का लोग वो ढूंढते हैं वसीला, बिल्कुल सही है, लेकिन एक हदीस सुनिए, बुखारी शरीफ की रिवायत है कि हजरत अबू हुरैरा रजी अल्लाह तआला ने पूछा मन असअदुन नास बिशफाअतिका या रसूल अल्लाह, कि आपकी सिफारिश का सबसे ज्यादा हकदार और खुश नसीब कौन होगा या रसूल अल्लाह, तो हुजूर ने शाबाशी दी, लकद ज़नन्तु अल्ला यसअलनी अन हाज़ल हदीस अहदुन अव्वल मिनका लिमा रअयतु मिन हिरसिका अलल हदीस, कि अबू हुरैरा ये सवाल मुझे मालूम था तुम ही करोगे, तुमसे पहले कोई नहीं करेगा, तुम्हारी हिर्स में देखता था हदीस के बारे में। फिर फरमाया मेरी शफाअत का हकदार वो है मन क़ाला ला इलाहा इल्लल्लाह खालिसन, कि जो ला इलाहा इल्लल्लाह का कायल हो कि अल्लाह के अलावा कोई माबूद नहीं, खालिस मुखलिस, बिल्कुल उसमें जरा बराबर भी आमेज़िश ना करता हो, वही मेरी शफाअत का मुस्तहिक होगा। शिर्क किया होगा तो हुज़ूर उसकी सिफारिश भी नहीं करेंगे, साफ हदीस में आया है। लुक़मान हकीम बड़े हकीम गुजरे हैं, सबसे पहली नसीहत जो उन्होंने अपने बेटे को की वो की या बुनी अला तुशरिक बिल्लाह, मेरे बेटे अल्लाह के साथ किसी को शरीक ना ठहरा, शिर्क सबसे बड़ा जुल्म है। जुल्म क्या है कि जो जगह नहीं है उसमें आप दूसरी चीज रख दें, तो भी यहाँ होना चाहिए पाँव में रख दें तो जुल्म है आप, और किसी की जगह ऊपर है आप उसको नीचे कर दें जुल्म है। सबसे बड़ा जुल्म क्या है कि अल्लाह ताला के लिए होना चाहिए इबादत और अल्लाह ताला के लिए होना चाहिए तमाम तसर्रुफात का मानना, वो आप दूसरों में रख दें वो अकीदा, तो ये सबसे बड़ा जुल्म कहा गया है। तो इसलिए हमको सबसे अव्वल नंबर पर तौहीद पर जोर देना चाहिए कि नफा नुकसान पहुंचाने वाला, बारिश देने वाला, औलाद देने वाला, दुनिया में कोई भी काम करने वाला वो अल्लाह तबारक व तआला है।
दुआ अल्लाह ताला सुनता है, तो दुआ आप कर सकते हैं, दुआ आप बुजुर्गों से करा सकते हैं, लेकिन किसी को नाफे और किसी को जार समझना ये जायज नहीं। बहरा अल्लाह ताला हमें अमल करने की तौफीक अता फरमा। बुजुर्गों से मतलब जिंदा बुजुर्ग, उनसे दुआ करा सकते हैं, इसलिए कि जो बुजुर्ग इस दुनिया से रुखसत हो गए हैं उनका हमसे ताल्लुक नहीं है, अगर ताल्लुक होता उनका हमसे वो वहाँ जिंदा हैं, लेकिन इस जिंदगी वाली जिंदगी नहीं है वो जिंदगी, उनकी आखिरत वाली जिंदगी वो अलग जिंदगी है। इस दुनिया की जिंदगी खाना पीना और हम देते हैं क्या, वो अल्लाह ताला उनको देता है, तो वो जिंदगी अलग है और इस जिंदगी से उनका ताल्लुक नहीं है। तो बुजुर्गों से दुआ करा सकते हैं, उसका मतलब जो आपकी यहाँ हस्तियाँ हैं उनसे कह सकते हैं आप हमारे लिए दुआ कीजिए। आखिर उदाहरण में अल्हम्दुलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। Thank you.